बोल सकती तेज में, क्योंकि मुझे सबको साथ लेके चलना है। ये नहीं कि मुझे ही आगे बढ़ना है, ऐसे नहीं, सबको साथ लेके चलना है। मैंने ऑलरेडी गेट बंद कर दिया है, देखिए दोनों घर का गेट बंद कर दिया, फिर भी आवाज़ तो मेरा जाता ही होगा। हिचकी चैलेंज एक्सेप्ट नहीं आता कोई, मैंने कर दिखाया।